यह रहा मेरे जैकी के लिए सबसे बड़ा चिकन रिंग, मिकी के लिए थोड़ा छोटा, प्रिया के लिए उससे भी छोटा और श्रेया के लिए एक और भी नन्हा सा। अब चलो इन छोटी चिप बाइट्स को पहले आलिया को खिलाते हैं, फिर सेमू को। अरे सेमू गिराना मत, चलो लो खा लो। अब चिप बाइट्स खत्म हो गए हैं तो एक और पैकेट ले आते हैं। अब चलो मेरी प्यारी स्पीडी को ढूंढते हैं और उसे भी कुछ देते हैं। कहाँ छुपी है स्पीडी? स्पीडी कहाँ हो? अरे वाह, इतनी ऊपर चढ़ गई हो। लो ये चिप बाइट्स खाओ और मजे करो। बिट्टू तुम भी खाओ और दोस्तों जाते जाते एक लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।